पेश किया गया जब आप वहाँ पर निमरूद के सामने पेश हुए तो उसने बड़ी बड़ी बातें की बड़ा कुछ बोला अपने आप को खुदा भी मानता था बड़ा जो है ना उसको अपने ऊपर तकबर और गुरूर था जब ये सामने गए मुनाजरा हुआ बातचीत हुई उसने बोला इब्राहिम तुम दावा करते हो तुम्हारा रब है जो ला शरीक है कहने लगे हाँ जी मेरा रब है और वाहदा ला शरीक है वो हर चीज़ पे कुदरत रखता है वो जिंदा को मुर्दा भी करता है और मुर्दा को जिंदा भी करता है तो वो कहने लगा ये कौन सी बड़ी बात है ये तो मैं भी कर सकता हूँ मैं मुर्दा को जिंदा कर सकता हूँ और जिंदा को मुर्दा मैं भी कर सकता हूँ आपने अपने वज़ीर को बुलाया और हुक्म दिया कि वो बंदा लेके आओ जिसको फांसी की सज़ा हुई है जिसको कल फांसी देनी है उसको लेके आओ आपने उसको आज़ाद कर दिया कि जा मैंने तुझे माफ़ किया तेरी जान बख्श दी मैंने और एक बिल्कुल बेकसूर सा बंदा उस मजमे में बैठा हुआ था उसको उठाया और बोला इसकी गर्दन उड़ा दो कहने लगे देखो मैंने भी तो किया है ये कौन सी बड़ी बात है कि रब जिंदा करता है और मारता है ये तो मैं भी कर सकता हूँ फिर यहाँ पर एक नुकता जो है वो ये है कि जब आप इल्मी जवाब दे रहे हों और सामने वाला बेवकूफ़ाना जो है आपको सवाल कर रहा हो फिर उसको जवाब इल्मी नहीं देना चाहिए फिर उसी के हिसाब से फिर उसको जवाब देना चाहिए अब आपको पता चल गया ये अक़ल का अंधा है इसको पता ही कोई नहीं है कि मुर्दा को जिंदा करना है तो ऐसे करता ना किसी मुर्दा चीज में जान डालता इसने तो एक फांसी के कैदी को आजाद कर दिया और कहा मैंने इसको जिंदा कर दिया कि इसको अकल नहीं है इसको पता नहीं है कि खुदा क्या चीज है तो फिर आपने उनसे बहस नहीं की इलमी बहस नहीं की फिर आपने फौरन उसी के जहन के मुताबिक फिर उनको बोला कि मेरा रब वो है जो सूरज को मशरक़ से निकालता गया और मगरब में गरूब करता गया फबोही ही जी कफ़र वो काफिर लाजवाब हो गया अब इस आया मुबारक की तफसीर में इस्माइल हकी आपने ये बात लिखी है कि अगर यहाँ पर वो वो निमरूद ये बात करता वो कहता कि ये काम तो मैं करता हूँ मशरक़ से सूरज निकालता हूँ मगरब में गरूब करता हूँ अगर तेरा रब सच्चा है वो वाकई मौजूद है तो फिर उसको क्या है कि मगरब से सूरज निकाले और मशरक में गरूब करे तो ये सारा माजरा जो था रब ताला खुद देख रहा था और आपने बड़ी खूबसूरत बात लिखी और इस जुमले में मज़ीद जान डाली आपने लिखा कि रब ताला ने फरिश्तों को हुक्म दे रखा था क्या फरिश्तों आज अकेला मेरा इब्राहिम मेरी वाहदानियत का प्रचार कर रहा है अगर सामने वाला ये बात करता है ना कि मशरक से मैं निकालता हूँ और मगरब में गरूब करता हूँ अगर तुम्हारा रब सच्चा है तो अपने रब को बोलो मग़रब से निकाल के मशरक में गुरूब करें तो रबाली ने फरिश्तों को हुक्म दे रखा था अगर ऐसी बात हो तो मेरा इब्राहिम हारना नहीं चाहिए फ़ौर सब कुछ बदल देना सूरज को मगरब से निकाल के मशरक़ में गरूब कर देना मेरा इब्राहिम हारना नहीं चाहिए आपने फरिश्तों को हुक्म दे रखा था लेकिन वो वहाँ पर लाजवाब हो गया और ये भी इंसान का एक बहुत बड़ा खासा है कि जब वो मुकाबला नहीं कर सकता फिर वो ज़ात यात पे उतर आता है फिर वो ऐब ढूँढने लग जाता है जब सवाल जवाब ख़त्म हो गए जब वो लाजवाब हो गया फिर वो कहने लगा कि अब इनको हराना तो मुश्किल है तो आपने बोला कि मेरा रब वहदू ला शरीक है वो मशरक से सूरज निकाल के मगरब में गरूब करता है वो जिंदा को मुर्दा और मुर्दा को जिंदा करता है मैं उस रब को मानता हूँ आगे वाले के पास दलील कोई नहीं थी फिर वो जतियात पर उतर आया वो कहने लगा अब इसको हराना मुश्किल है लिहाजा ऐसा करो कि इसको आग में जला दो किस्से ही ख़त्म कर दो इसको आग में जला दो किस्से ही ख़त्म कर दो ना कि रब के नाम लेने वाला बाकी रहेगा ना ही मेरी खुदाई को कोई बंदा झुटलाने वाला होगा